लेटेस्ट ऑनलाइन ना ये एडवर्टाइज आता है हाँ तो ये ओके है सब चल रहा है इसमें है ना अमन ओके ये कीबोर्ड ओके बॉस हाँ हुआ कब हो गया ये ऑर्डर हो जाए हम्म, 36 lakhs का कोट किया पर टर्नओवर जितना हम्म, ये किसका है चलो गया हाँ हो गया चालू करते ये किसका है ये वो लड़की कल कल आई थी ना, एक लड़की आई थी ना हाँ सर बॉयफ्रेंड के साथ हम्म, वारंटी था मैं मालूम ही नहीं वो आई थी मुझे कौन थी मैं नहीं था क्या उस वक्त तो उसकी मम्मी आई थी नहीं नहीं उसके पहले उसकी मम्मी आई थी हाँ मैं वही बोला कल लड़की आई थी जब इसका कुछ ये बनाया वो नहीं हो रहा है करता हूँ मैं अपनी बाद में कल एक लड़का है ना हम्म, देर से है ना सिर्फ मदरबोर्ड लेके आया हम्म, लैपटॉप का मुझे कोटेशन दो बोलते हम्म, मैं बाकी का भी लेकर फिर देखता हूँ हम्म, तो किसने कुछ कोट किया होगा ये चिप गया वो चिप गया ठीक है आ गया कल देखता हूँ मॉम कुछ फिश विश ला रही है क्या आने वाला है क्या भाई लेके आऊँगा मैं क्योंकि तो बोलो तो मैं चावल लेकर कड़ी लेकर आने वाला हूँ क्या खाली चावल अभी मेरे लेकर को कुछ नहीं मालूम है अभी तक कुछ नहीं मिला है फिर आप ऐसे काम बोलोगे तो मैं टेबल में ही रेट वेट अरे भाई मेरे हाथ में थोड़ी क्या मिलता है फिर आपको मैसेज कर दो फिर आज ये देखकर शाम को जाता हूँ दही सर आ रहे हो क्या अच्छी लेंगे मैं क्या करना है दही सर आएगा क्या लक्ष्मण ऐसे जिम जाने के क्या दीजिए क्या जिम कर रहा है दिमाग तो बड़ा है आज लक्ष्मण भाई बोल रहा था मेरे को छुट्टी चाहिए था पूरा गवर्नमेंट हॉलीडे है कौन बोल रहा है लड़ा तू था पगड़ी बांध मेरे को देगा छुट्टी पगड़ी सरदार लोग है ना त्योहार तू पगड़ी बांध के घूम
नहीं बोला आज गवर्नमेंट लोगों की छुट्टी में नहीं जाना है सरदार लोग का आज है ना? गुरु नानक जयंती है, गुरु नानक छुट्टी जयंती। मिलेगी। नानक जयंती मान प्रफुल्ल सर का भी हो गया ना, बिल बना तू क्या? उसका कोई 5 नंबर नहीं चल रहा, आज ही नहीं देना, कल देना है। बोला से बात हुई? 5 नंबर का नहीं चलता बोला? मदरबोर्ड का कोर्ट लिया हो ना अभी, तो चालू होने तो फिर कल बताऊंगा तो सुबह। पर वो कीबोर्ड भी चेंज करना पड़ेगा। नहीं मैं बोलूँगा एक 5 नंबर का एडजस्ट कर लो। लास्ट टाइम कीबोर्ड चेंज किया था ना? कितने में आएगा कीबोर्ड? 500 कर दो ना चेंज खाली वाली। शोल्डर मारना बहुत हार्ड है। हाँ, जान का है छोड़ रहा हूँ। कमी नहीं हो। मारने में अरे नहीं नहीं ये लोग को बोलो मार के देने के लिए, 200-250 रुपये लेते मार नहीं नहीं धुआं निकलता है, टीबी की बीमारी होती है। अरे ये लोग को दे दो ना जो कर रहा है। हैं? नहीं हो जाएगा। टीबी की बीमारी से थोड़ी होती है। मास्क लगाओ अभी। नहीं उससे ही होता है प्लास्टिक से ही होता है खुशबू से उनका खुशबू अभी से आपको वो वैसे- लेकर था हम्म। मास्क। अभी तो मैं फोकस ज़्यादातर चिप लेवल करता हूँ। हाँ, चिप लेवल पे। चिप लेवल करोगे तो यही सब होगा ना। हम्म। ये सब तो होना ही है चिप लेवल में। क्या HP 240 G6 का बात किया क्या उससे समीर से? समीर से? ICICI पोटेंशियल में बोला था ना, अरे हाँ नहीं बात किया मैंने। कर दो ना उसको। हाँ क्या पर अंडरस्टैंड कर लो क्या क्या है। हम्म। चल रहा है मैं टेस्ट कर रहा हूँ। वीडियो चाहिए कभी सब टेस्ट अभी तक करने के लिए मार्केटिंग पता ही नहीं चलता। हाँ सर कुछ काम दिया ना मैंने। हाँ सर बॉक्स नहीं है कैसा ढूंढा तूने बता दो सही बैठ के। मेरा अंदर था ही बैठ अंदर के से वो एक ही ढूंढा? बॉक्स नहीं, बैठ के ढूंढा कैसे पहले होगा? तो चाय पीने से पहले ढूंढा पूछा नहीं, उसके बाद मुझे कैसे सपना गिरा? कहा बाद में बाहर में कुछ ना कुछ तो कारण निकाले। ये पतले बॉक्स में मार डाल देते कौन सा बस्ता बॉक्स बता तो सही। उसमें क्या है? निकाल निकाल। अरे ये ले लूँ क्या? और एक रहेगा तेरे साथ कुछ। एक उधर और है ना। इसके अंदर बैटरी है लगाओ बैटरी बैटरी ना। बैटरी रेट देना पर्पल कर दे दे वो। हो गया ना? और सुसु बन गया। बाहर ध्यान दो बेटा।